वो खांसी करने वाला जो आज से 11 साल पहले आया था, आज पूरी दिल्ली को खांसने पे मजबूर कर दिया है। ना सड़क साफ है, ना हवा साफ है, ना नलके से आने वाला पानी साफ है, ना ही यमुना जी साफ है। इस बार तो केजरीवाल का पत्ता साफ है। आप पार्टी के 3 यार, दारू दलाली और भ्रष्टाचार। केजरीवाल जी ने कहा था कि वो यमुना जी में डुबकी लगाएंगे, लगाई क्या? नहीं। अब तो आप सोच लो कि पूरी की पूरी आपदा को ही यमुना जी में डुबा देना है।